नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे ट्रांसफार्मर में जो हमिंग साउंड होता है उसका साउंड लेवल कितना होना चाहिए। हम लोग स्टैंडर्ड के वेज में देखेंगे, जैसे कि आईईसी जो स्टैंडर्ड होता है, IEEE जो स्टैंडर्ड होता है, उसके बाद नीमा जो स्टैंडर्ड होता है। तो ये सब स्टैंडर्ड में क्या मेंशन किया गया है कि जो ट्रांसफार्मर का साउंड लेवल कितना होना चाहिए। तो टेबल के माध्यम से दिखाएंगे कि एक ट्रांसफार्मर का साउंड लेवल कितना होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये एक ट्रांसफार्मर है और इसमें भी हमिंग साउंड आ रहा है। आप लोगों को थोड़ा साउंड सुना देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सुन पा रहे होंगे कि एक हमिंग साउंड निकल रहा है ट्रांसफार्मर से। तो ये जो साउंड है इसका भी एक लेवल होता है, मतलब इतना लेवल तक रहना चाहिए। तो ट्रांसफार्मर का रेटिंग डिफरेंट टाइप का होता है, ठीक है। तो हर टाइप में कुछ साउंड लेवल मेंशन किया गया है कि कितना कितना होना चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग आज सीखने वाले हैं कि कौन सा रेटिंग में कितना साउंड लेवल होना चाहिए। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पंकज और आप लोग देख रहे हैं दी इंजीनियरिंग वाले यूट्यूब चैनल। तो फिर चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबको पता होगा कि ट्रांसफार्मर क्यों हमिंग साउंड प्रोड्यूस करता है, लेकिन हम लोग फिर भी थोड़ा सा बेसिक समझ लेते हैं। ट्रांसफार्मर में हमिंग साउंड इसलिए होता है, एक इफेक्ट होता है जिसको बोला जाता है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसके कारण ट्रांसफार्मर में हमिंग साउंड होता है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं क्या लिखा है कि ऑल ट्रांसफार्मर प्रोड्यूस व्हेन एनर्जाइज्ड द इज कॉल्ड हमिंग साउंड। हम इज ड्यू टू प्रॉपर्टी ऑफ मैग्नेटिक मटेरियल्स कॉल्ड मैग्नेटोस्ट्रिक्शन, ठीक है। इसके कारण हमिंग साउंड होता है। तो इसको थोड़ा हम लोग आसान शब्दों में समझते हैं। ट्रांसफार्मर का जो कोर है, हम लोग जो ट्रांसफार्मर के अंदर जो कोर यूज़ करते हैं, जिसके ऊपर वाइंडिंग करते हैं, वो एक मैग्नेटिक टाइप मटेरियल होता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, जब हम लोग उसमें सोर्स देते हैं, जैसे कि फ्रीक्वेंसी यहाँ पे देते हैं, तो फ्रीक्वेंसी देखिए कभी ऊपर रहता है कभी नीचे रहता है, ठीक है। कभी प्लस में जाता है और नेगेटिव में आता है, ठीक है। तो चेंज होता रहता है, ठीक है। तो उसके कारण क्या होता है, ये जो मैग्नेटिक का जो कोर होता है इसका शेप चेंज होता रहता है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, चेंज लेंथ, यहाँ पे कुछ लेंथ है और यहाँ पे कुछ लेंथ है, ठीक है। नॉर्मल लेंथ ये होता है और जब हम सोर्स उसमें दे देते हैं तो लेंथ चेंज हो जाता है, ठीक है। तो इसके कारण जो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट के कारण जो ट्रांसफार्मर का कोर होता है वो शेप चेंज करता है। और एक कारण क्या है कि आप लोग यहाँ पे देखे होंगे, जो ट्रांसफार्मर के अंदर जो कोर होता है वहाँ पे एक स्ट्रिप बह रहता है। जब ट्रांसफार्मर मैन्युफैक्चर करता है तो कोर में ना थोड़ा छोटा छोटा गैप रह जाता है, ठीक है। उस गैप के कारण भी जो ट्रांसफार्मर हमिंग साउंड प्रोड्यूस करता है। तो बेसिकली ये होता है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। तो नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों कि ट्रांसफार्मर का जो हमिंग साउंड है हम लोग कैसे उसको मेज़र करेंगे, ओके। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो ट्रांसफार्मर का हमिंग साउंड जो मेज़र किया जाता है, द लेवल ऑफ साउंड इज मेजर इन डेसिबल्स। शॉर्ट फॉर्म में उसको डीबी बोला जाता है। और डीबी मीटर दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, कुछ इस टाइप का दिखते हैं। इससे हम लोग सिंपली ट्रांसफार्मर का हमिंग जो साउंड है मेज़र कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे कि ट्रांसफार्मर हो गया, मोटर हो गया, ग्राइंडिंग मशीन हो गया, जितना भी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स का जो मतलब साउंड प्रोड्यूस करता है, जितने भी टाइप का डिवाइस होता है उसका कुछ साउंड लेवल होता है, एक सर्टन लेवल होता है। उस लेवल के अंदर साउंड होना चाहिए। उससे ऊपर अगर होता है तो वो क्राइम माना जाता है, ठीक है। ये स्टैंडर्ड वाइज होता है, ठीक है। हम लोग अभी नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे कि कौन सा डिवाइस और कौन सा इंजन क्या कितना साउंड लेवल के अंदर होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं, फर्स्ट में रॉकेट इंजन है, उसके बाद जेट इंजन है, एक्सप्लोजन है, लाउड रॉक म्यूजिक है, एयर रेड सायरन है, थंडर है, चैन शो है, सबवे है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। और साइड में यहाँ पे देख सकते हैं उसका साउंड लेवल दिया गया है जो कि डेसिबल्स पे 180। रॉकेट इंजन जो साउंड लेवल है 180 होना चाहिए, उसके ऊपर नहीं जाना चाहिए। और नीचे भी देख सकते हैं सबका यहाँ पे कुछ साउंड लेवल यहाँ पे मेंशन किया गया है, इतना लेवल होना चाहिए। तो दोस्तों अभी हम लोग ट्रांसफार्मर में देख लेते हैं कितना केवी का ट्रांसफार्मर कितना साउंड लेवल होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ट्रांसफार्मर रेटिंग एक टेबल में लिया हूँ और उसके साथ साउंड लेवल है। और ये जो टेबल है ना, आप लोग पढ़े होंगे IEC, IEEE, नीमा, ठीक है। एक स्टैंडर्ड होता है, स्टैंडर्ड्स होता है, एक संस्था होता है। ये लोग क्या करता है, अगर मान लीजिए कोई कंपनी मोटर्स बना रही है या ट्रांसफार्मर बना रहा है, तो लोग क्या करता है कि वो लोग ट्रांसफार्मर का टेस्टिंग करते हैं, बनाने के बाद मोटर का टेस्टिंग करते हैं। तो उस टेस्टिंग में ना
जैसे कि IEC, IEEE, ये सब का स्टैंडर्ड लिया जाता है। उस स्टैंडर्ड में सब कुछ मेंशन रहता है, भाई तुम जो मैन्युफैक्चर कर रहे हो ये सब चीज़ इसके अंदर में फुलफिल होना चाहिए, तुम बनाओ, कुछ टेंशन नहीं है, ठीक है। लेकिन हम लोगों ने जो बोले हैं ये सब चीज़ उस ट्रांसफार्मर या मोटर में ये सब चीज़ होना चाहिए, ओके। तो ये स्टैंडर्ड होता है, ठीक है, स्टैंडर्ड का ये टेबल है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं 3 to 9 जो रेटिंग का ट्रांसफार्मर जो होता है उसका साउंड लेवल 40 होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं 10 to 15 kV का 45 लेवल होना चाहिए। उसके बाद 50 on to 150 यहाँ पे देख सकते हैं इसका 50 होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं on 50 on to 30 on to 500 उसका 60 होना चाहिए। तो ऐसे करके करते यहाँ पे देख सकते हैं जो 2000 से 3000 तक का रेटिंग का ट्रांसफार्मर है तो उसका साउंड लेवल इतना होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ स्टैंडर्ड है जो कि ये नीमा का स्टैंडर्ड लेवल है। यहाँ पे साइड में देखिए KVA दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और इस साइड में और एक स्टैंडर्ड है, यहाँ पे देख सकते हैं जो कि ये ANSI का है, वहाँ पे भी ऐसे ट्रांसफार्मर यहाँ पे शो किया गया है और जो साउंड लेवल है डेसिबल में यहाँ पे शो किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो साउंड लेवल है ना इतना होना चाहिए। और जो ये जो साउंड लेवल है इसको मेजर जो किया जाता है, जो ट्रांसफार्मर है उसका कितना मतलब डिस्टेंस में साउंड लेवल को मेजर करते हैं, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे हम लोग का ट्रांसफार्मर है तो इससे ना डिस्टेंस जो रहता है 1 फीट का डिस्टेंस होगा, ठीक है। 1 फीट के दूर से मेज़र किया जाता है, इतने में ये इतना साउंड लेवल dB होना चाहिए, ओके फ्रेंड्स। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो फिर अच्छा लगा तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट। थैंक्स फॉर वॉचिंग।